वेलकम टू ब्लूबर्ड चैनल। आज हमें ब्लूबर्ड चैनल में बताने जा रहे हैं कॉफ़ के लिए रेसिपी, और उसके लिए चाहिए एक अनार। अब हमें इसको क्लीन कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, हमें क्लीन कर रख लिया है। अब हमें इसमें थोड़ा सा पेपर पाउडर यूज़ कर लेंगे और थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा नींबू, अब हमें इसको मिक्स कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, हमें मिक्स कर लिया है। अब हमें इसको मिक्स कर लिया है। अब हमें इसे यूज़ कर सकते हैं। आपको जब भी कॉफ़ या और खांसी आए तो इस अनार टिप्स को यूज़ करिए और आपकी खांसी या कॉफ़ जल्दी से ठीक हो जाएगी। और आज को हमारी ये ब्लूबर्ड चैनल का टिप्स पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा पसंद आए तो आपके फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। और अब हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए और फीडबैक में कमेंट्स करना मत भूलिए। और हमारी बहुत सारी वीडियोस है हमारे चैनल में, बहुत सारी टिप्स देखिए। और थैंक यू फॉर वॉचिंग माय